खांसी क्या है? खांसी शरीर की एक प्राकृतिक क्रिया है। इसका काम गले और सांस की नली को साफ करना होता है। खांसी 3 प्रकार की होती है। सूखी खांसी, जिसमें बलगम नहीं होता। गीली खांसी, जिसमें बलगम निकलता है। पुरानी खांसी, जो कई हफ्तों तक रहती है। खांसी क्यों होती है? धूल, धुआं, एलर्जी या इन्फेक्शन की वजह से। खांसी शरीर की सुरक्षा प्रणाली है, जो फेफड़ों को बचाती है। अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें। चैनल पी नए हो तो सब्सक्राइब करें और कमेंट करें कि आपको कौन सी खांसी है।